Hello students, welcome to my Stone Online Study. I'm Professor Lab Singh and we're gonna give you a best IELTS reading series for you, especially in Punjabi. ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰੀਡਿੰਗ ਸੀਰੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ. ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਪਿਛਲੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਵਾਰ ਆਪਣੀਆਂ ਰੀਡਿੰਗਸ ਰਿਪੀਟ ਹੋਈਆਂ ਨੇਗੀਆਂ, ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਸੀਰੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਰੀਡਿੰਗਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਕੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਇਸੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਤੇ. ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਇਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ, ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ, ਇੰਜੋਏ ਯਰ ਰੀਡਿੰਗ. ਥੈਂਕ ਯੂ. ਹੈਲੋ, ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ. ਵੀ ਆਰ ਡਿਸਕਸਿੰਗ IELTS ਅਕੈਡਮਿਕ ਰੀਡਿੰਗਸ, ਕੈਂਬਰਿਜ ਬੁੱਕ 16, ਟੈਸਟ ਨੰਬਰ 3. And now the passage third. Name of the passage is Plant a thermometer triggers springtime growth by measuring nighttime heat. Plant a thermometer hai jada oh trigger karda springtime de vich growth by measuring night time heat nu measure karke. And the question dekho, move on to questions. Question number 27 to 32 are true false not given. Question number 27. The Cambridge scientist discovery of the thermometer molecule caused surprise among other scientists. Jada Cambridge the scientist ne discovery kiti hai je thermometer molecule hunda kehnde plants de vich, odi wajah naal dooje scientist bahut surprise hoye ne. ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਆਨਸਰ ਨੋਟ ਗਿਵਨ ਹੈ. ਡਿਸਕਵਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਰ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਹੋਏ ਨੇ ਦੂਜੇ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਨੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਹੈ ਨੋਟ ਗਿਵਨ. 27 ਦਾ ਆਨਸਰ. ਵੈਸੇ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਕਿੱਥੇ? ਇਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਏ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ. ਐਨ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਟੀਮ ਆਫ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਲੈਡ ਬਾਈ ਦ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਕੈਂਬਰਿਜ ਹੈਜ਼ ਡਿਸਕਵਰਡ ਦੈਟ ਦ ਥਰਮੋਮੀਟਰ ਮੋਲੀਕਿਊਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਦੀ ਡਿਸਕਵਰੀ ਕੀਤੀ, ਇਨ ਪਲਾਂਟਸ ਅਨੇਬਲ ਦੈਮ ਟੂ ਡਿਵੈਲਪ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਸੀਜ਼ਨਲ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਚੇਂਜਸ. ਸੀਜ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ. ਵੀ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਨੇ ਡਿਸਕਵਰੀ ਤਾਂ ਕੀਤੀ, ਦੂਜੇ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਹੋਏ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਤਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵਾਈ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਗਿਵਨ. ਮੂਵ ਔਨ ਟੂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ. Question number 28. The target for agricultural production by 2050 could be missed. Be 2050 tak agriculture di any production hai sada target hai, eh miss ho sakda hai, ve zaruri nahi hai ki achieve hoga, ta miss ho sakda hai ji, chances hai ke nahi. That is true, the answer is true. 28 da answer dekho kitthon na. D paragraph, first, second, third, fourth line. It is estimated that agricultural yields will need to be doubled by 2050. ਵੀ ਜਿੰਨੀ ਹੁਣ ਯੀਲਡ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਯੀਲਡ ਮਤਲਬ ਉਪਜ ਹੁੰਦੀ ਆ ਨਾ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਈਏ ਇੱਕ ਏਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀ ਫਸਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਕਿੰਨੀ ਕਣਕ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਡਬਲ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ 2050 ਤੱਕ. ਬਟ ਕਲਾਈਮੇਟ ਚੇਂਜ ਇਜ਼ ਏ ਮੇਜਰ ਥਰੈਟ ਟੂ ਅਚੀਵਿੰਗ ਦਿਸ. ਵੀ ਖਤਰਾ ਗਾ ਕਲਾਈਮੇਟ ਚੇਂਜ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਅਚੀਵ ਨਾ ਕਰ ਸਕੀ ਆ, ਤਾਂ ਮਿਸ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ. ਇੱਥੋਂ ਆਨਸਰ ਆਇਆ ਟਰੇ. Next question. Question number 29. Wheat and rice suffer from a rise in temperatures. Jada wheat matlab gehun, kanak and rice chawal suffer karde ne rise in temperature. Jekar temperature bahut zyada vaduga te bahut vadiya grow nahi karnge. This question da answer hai true. Dekho kidda aaya. Ready. ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ, ਫਸਟ, ਸੈਕਿੰਡ, ਥਰਡ, ਫੋਰਥ, ਫਿਫਥ ਲਾਈਨ. ਕੀ ਕਰੋਪਸ, ਜਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਫਿਫਥ ਲਾਈਨ ਦੇ ਮਿਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੀ ਕਰੋਪਸ ਸੱਚ ਐਸ ਵੀਟ ਐਂਡ ਰਾਈਸ, ਵੀਟ ਐਂਡ ਰਾਈਸ ਦੱਸੇ ਹੋਏ ਨਾ, ਆਰ ਸੈਂਸਟਿਵ ਟੂ ਹਾਈ ਟੈਂਪਰੇਚਰ. ਸੈਂਸਟਿਵ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਈ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਗਾ. ਸੈਂਸਟਿਵ ਦਾ ਮਤਲਬ ਵੈਸੇ ਹੁੰਦਾ ਸੰਵੇਦਨਸ਼ੀਲ, ਬਲਕਿ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਗਾ. ਇੱਥੋਂ ਆਨਸਰ ਹੁੰਦਾ ਜੀ. Next question, question 30. It may be possible to develop crops that require less water. ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਰੋਪਸ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨਾ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਜੀ. ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿ ਕੋਈ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਆਪਣੇ ਪੈਸਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈਗਾ ਨੋਟ ਗਿਵਨ. ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 31. ਪਲਾਂਟਸ ਗਰੋ ਫਾਸਟਰ ਇਨ ਸਨਲਾਈਟ ਦੈਨ ਇਨ ਸ਼ੇਡ. ਸਨਲਾਈਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਗਰੋ ਕਰਦੇ ਨੇ
दैन इन शेड, शे मतलब छां दे विच, छां दे नालों, ठीक है। तो यह उल्ट हुंदा जी, शेड दे विच वध ग्रो कर रहे सनलाइट च नहीं, तां करके इस क्वेश्चन दा आंसर हैगा फॉल्स। देखो कित्थों आऊगा, ई पैराग्राफ, यू कैन रीड फ्रॉम द वेरी स्टार्टिंग। इन देयर एक्टिव स्टेट फोटोक्रोम मॉलिक्यूल बाइंड देमसेल्व्स टू डीएनए टू रिस्ट्रिक्ट प्लांट ग्रोथ ड्यूरिंग द डे। सनलाइट एक्टिवेट्स द मॉलिक्यूल्स, डे दे विच सनलाइट मॉलिक्यूल्स नू एक्टिवेट कर देंदी आ, स्लोइंग डाउन ग्रोथ, इहदे वजह नाल ग्रोथ बहुत घट जाती है। इफ ए प्लांट फाइंड इटसेल्फ इन शेड, फोटोक्रोम्स आर क्विकली इनएक्टिवेटेड अनेबलिंग इट टू ग्रो फास्टर टू फाइंड सनलाइट। जो शेड के फास्ट ग्रो हों, जो सनलाइट के स्लो ग्रो हों। क्वेश्चन के इसके उल्ट लिखा हुआ है, तो करके इस क्वेश्चन का आंसर की है फॉल्स। नैक्सट क्वेश्चन नंबर 32, फोटोक्रोम्स चेंज देयर स्टेट एट द सेम स्पीड डे एंड नाइट। फोटोक्रोम्स ने अपनी स्टेट उस ही स्पीड नाल चेंज करते हैं दिन ते रात दे विच। इस क्वेश्चन का आंसर फॉल्स है, स्पीड वैरी करती है जी, ठीक है, तां करके फॉल्स। एगा ई पैराग्राफ, ई दे दोनों सब पैराग्राफ दे विच, ई दा फर्स्ट सब पैरा लास्ट तो सैकेंड लाइन, लाइट ड्राइवन चेंजेस टू फोटोक्रोम एक्टिविटी अकर ए वेरी फास्ट इन लैस दैन ए सैकेंड, बहुत तेज होंगी है। एट नाइट हाउएवर इट इज़ अ डिफरेंट स्टोरी, रात में यह स्टोरी डिफरेंट होंगी है, दिन के अलग होंगी है, रात में अलग है। इंस्टेड ऑफ ए रैपिड डीएक्टिवेशन फॉलोइंग सन डाउन द मॉलिक्यूल्स ग्रेजुअली चेंज फ्रॉम देयर एक्टिव टू न्यू, भी हौली हौली होंगे है, दिन के जल्दी होंगे, मतलब कि स्पीड के वेरिएशन होंगी है दिन तो रात के। उन्होंने कहा जी स्पीड सेम होंगी है, तो करके की हो गया आंसर फॉल्स। क्वेश्चन नंबर 33-37, विच सेक्शन कंटेन्स द फॉलोइंग इनफॉरमेशन। क्वेश्चन नंबर 33 देखो, मेंशन ऑफ स्पेशलिस्ट हु कैन मेक यूज ऑफ द रिसर्च फाइंडिंग, भी इदा के स्पेशलिस्ट परसन जेडे कि रिसर्च तो वह यूज कर सकते हैं, तो इदा इनफॉरमेशन एच पैराग्राफ के 33 का आंसर है एच। देखो लास्ट तो फस्ट सैकेंड थर्ड फोर्थ लाइन लास्ट जीते, कैम्ब्रिज इज यूनिकली वैल पोजिशन टू डू दिस काइंड ऑफ रिसर्च। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी बहुत वधिया तरीके रिसर्च कर सकती है, एज वी हैव आउटस्टैंडिंग कोलैबोरेटर्स, तो कौन बेनीफिट हो कर दे सकते हैं सानू कोलैबोरेटर्स, तो यह ने नीयर बाई हू वर्क ऑन मोर अपलाइड एस्पैक्ट्स ऑफ प्लांट बायोलॉजी, वो बहुत वधिया तरीके काम कर सकते एंड कैन हैल्प अस ट्रांसफर दिस न्यू नॉलेज इन टू द फील्ड, ये नवी नॉलेज न ट्रांसफर करने के साड़ी हैल्प करेंगे, तो यही पूछा गया सीगा। वो स्पेशलिस्ट कौन ने जी, कोलैबोरेटर्स ने, कोलैबोरेटर्स। नैक्सट देखो क्वेश्चन नंबर 34, ए रेफरेंस टू ए पोटेंशियल बेनीफिट ऑफ द रिसर्च फाइंडिंग्स। रिसर्च फाइंडिंग दे विच फाइंडिंग दे पोटेंशियल बेनीफिट्स की हो सकते हैं, आने वाले टाइम दे विच कितना दे बेनीफिट हो सकते। 34 का आंसर है डी, डी दे विच देखो, डी दी लास्ट तो थर्ड लाइन, डिस्कवरिंग द मॉलिक्यूल्स दैट अलो प्लांट्स टू सेंस टेम्परेचर हैज द पोटेंशियल, पोटेंशियल वर्ड भी यूज हो गया, टू एक्सीलरेट द ब्रीडिंग, टू एक्सलरेट द ब्रीडिंग ऑफ क्रॉप रेजिलियंट टू थर्मल स्ट्रैस, जिद थर्मल स्ट्रैस नहीं होंगी एंड क्लाइमेट चेंज, भी ये पोटेंशियल बेनीफिट्स है, इतों आंसर क्लीयर होंगे। मूव ऑन टू नैक्सट क्वेश्चन, दैट इज 35, साइंटिफिक सपोर्ट फॉर ए ट्रडिशनल सेंग, ट्रडिशनल कहावत है ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਸਪੋਰਟ ਕਿੱਦਾਂ, ਤਾਂ ਕਹਾਵਤ ਦੀ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜੀ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ, ਫਸਟ ਸੈਕਿੰਡ ਥਰਡ ਲਾਈਨ, ਇਨਫੈਕਟ ਦ ਡਿਸਕਵਰੀ ਆਫ ਦ ਡਿਊਲ ਰੋਲ ਆਫ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਮਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਦ ਸਾਇੰਸ, ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਇੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਸਾਇੰਸ, behind a well-known rhyme
वेलनॉन राइन नू इन्होंने वेलनॉन सेइंग किया है, लॉन्ग यूज टू प्रेडिक्ट द कमिंग सीजन, जिहड़ा कि यूज़ किया जाता सी भी आने वाला सीजन किदा होना है ना, आम लोग यूज़ करते सी, फार्मर्स यूज करते सीगे। ओक बिफोर ऐश वी हैव ए स्प्लैश, ऐश बिफोर ओक वी आर इन फॉरेस्ट ऑक, ए साइंटिफिक सेइंग, मतलब कि यह सेइंग है जिन्होंने साइंटिफिक सपोर्ट किया। ठीक है, सेइंग दिख दे विच ही गल सी, तां ही ये मोस्ट एप्रोप्रिएट ऑप्शन ही सीगा, वो तो कितने गल भी नहीं हुई। क्वेश्चन नंबर 36, ए रेफरेंस टू पीपल ट्रेडिशनली मेकिंग प्लान्स बेस्ड ऑन प्लांट बिहेवियर, भी इदा के लोग जेडे प्लान बनाया करते प्लांट के बिहेवियर नू लेके, भी आने वाला टाइम आने वाला सीजन कितना होना, असी किहड़ा काम कदों करना जी, प्लांट नू देख के वो प्लान्स बनाया करते। 36 का आंसर है सी। फार्मर्स एंड गार्डनर्स हैव नोन फॉर हंड्रेड्स, तो कौन ने वो लोग जी, फार्मर्स ते गार्डनर्स हैव नोन फॉर हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स हाउ रिस्पॉन्सिव प्लांट्स आर टू टेंपरेचर, वार्म विंटर्स कोज मैनी ट्रीज एंड फ्लावर्स टू बड अर्ली, जे गर्मियों के मतलब कि सर्दियों के मौसम थोड़ा जि गर्म होगा वो बडिंग जल्दी होगी। ठीक है, समथिंग ह्यूमनस हैव लोंग यूज टू प्रोडिक्ट वैदर, भी यदि वजह ना वो वैदर प्रोडिक्ट करते एंड हारवेस्ट टाइम फॉर द कम, तो प्लैन किदा बनाया करते, हारवेस्ट टाइम का प्लैन बनाया करते इस चीज़ की वजह ना, तो कौन ने वो लोग जी, फार्मर्स के गार्डनर्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 37, ए रेफरेंस टू वेयर द रिसर्च हैज़ बीन रिपोर्टेड, भी इदा की रेफरेंस जिद दसा गया भी रिसर्च कितने रिपोर्ट की गई है, तो कितने रिपोर्ट की है, जनरल साइंस के। ठीक है, तो 37 का आंसर है ए, तो बहुत ईजी से जी 37 का, देखो कितने लिखा हुआ है ए द सैकेंड सपेयर द न्यू फाइंडिंग्स, जी नवी रिसर्च हुई है पबलिश्ड इन द जनरल साइंस, तो कितने रिपोर्ट की गई है, जनरल साइंस के। इतों ही आंसर क्लीयर हो जाता, अदरवाइज नैक्सट भी पढ़ सकते हो, पर जरूरत नहीं है, आंसर क्लीयर इतने ही बने। मूव ऑन टू नैक्सट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 to 40, दीज आर नो मोर दैन टू वर्ड्स। 38 क्वेश्चन, डेफोडिल्स आर लाइकली टू फ्लावर अर्ली इन रिस्पोंस टू, भी डेफोडिल्स के फ्लावर्स बहुत जल्दी हो सकते हैं कि रिस्पोंस के, इन रिस्पोंस टू वार्म वैदर, या तो कला वार्म आंसर आ सकता है या फिर आंसर वार्म विंटर भी आ सकता है, जो तो विंटर थोड़ा जहा गर्म होगा। ठीक है, 38 का आंसर देखो कितों होगा जी, पैराग्राफ, सम प्लांट्स मेनली यूज डे लेंथ एज एन इंडिकेटर ऑफ द सीजन, अदर स्पीसीज सच एज डेफोडिल्स हैव कंसीडरेबल टेंपरेचर सेंसिटिविटी and can flower months in advance during a warm winter, ethon answer hoga ji during a warm winter, jakalla warm bhi aa sakda hai, okay next dekho 39, if ash trees come into leaf before oak trees, jekar ash trees oak trees to pehla leaf denge ji, ohde leaf pehla aunge, द वैदर इन समर विल प्रोबेबली बी वैट, समर के वैदर की होने वाला, वैट होने वाला गर्म, मतलब कि वैट मतलब नमी होगी जी। ठीक है, तो यह आंसर समर आना सी 39। देखो हालांकि समर दो जगह पर लिखा हुआ है, कई बार स्टूडेंट सोच भी यदा आंसर हॉट समर हो सकता, यदा आंसर हॉट समर नहीं, कला समर होना सी, देखो कि आंसर है अपने जी पैराग्राफ दे विच, जी का सैकेंड सब पैरा थर्ड लाइन, ए वार्मर स्प्रिंग एंड कॉन्सिक्वेंटली ए हायर लाइकलीनैस ऑफ ए हॉट समर, हॉट समर की लाइकलीनैस है, विल रिजल्ट इन ऑक लीफिंग बिफोर ऐश, भी ऑक पहला लीफ करते हैं ऐश तो, पर उधर की लिखा है ऐश पहला लीफ करते ऑक तो, उल्ट लिखा है, ए कोल्ड स्प्रिंग विल सी द अपोजिट, इसका उल्ट की होगा वह होंगे वो गल की है ना क्वेश्चन के, as the British know only too well a colder summer is likely, colder summer इतने आ सकता is likely to be rain soaked one, rain soaked की जगह पर उन्होंने की लिखता, rain soaked की जगह पर की लिखता जी
ਪ੍ਰੋਬੈਬਲੀ ਵੀ ਵੈਟ ਵੈਟ ਮਤਲਬ ਵਿੱਚ ਨਮੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੀਂਹ ਪੈਣਗੇ ਜੇ ਨਮੀ ਹੋਊਗੀ ਤਾਂ ਵੈਦਰ ਇਨ ਸਮਰ ਵਿਲ ਪ੍ਰੋਬੈਬਲੀ ਵੀ ਵੈਟ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਸਮਰ ਆਉਣਾ ਸੀ ਇੱਥੋਂ ਆਨਸਰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉੱਪਰੋਂ ਨਹੀਂ ਆਨਸਰ ਆਉਣਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਉੱਪਰ ਸਮਰ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂ ਨੀਚੇ ਸਮਰ ਲਿਖਿਆ ਇਹ ਆਨਸਰ ਸੀਗਾ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 14 The research was carried out using a particular species of mustard plant. ये mustard plants भी है सर रिसर्च किते की गई है mustard plant. Mustard मतलब की होता सरसों सरों के बूटे पे रिसर्च की गई है देखो कितना एच पैराग्राफ सेकेंड लाइन सेकेंड द लास्ट जे थे The work was done in a model system using a mustard plant. ਇੱਥੋਂ ਆਊਗਾ ਆਨਸਰ ਇੱਥੋਂ ਆਨਸਰ ਕੀ ਹੋਣਾ ਸੀਗਾ ਜੀ ਮਸਟਰਡ ਪਲਾਂਟ ਜੇ ਇਕੱਲਾ ਮਸਟਰਡ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ ਕਾਲਡ ਐਰੇਬੀਡੋਪਿਸ ਬਟ ਵੈਗੀ ਸੇਜ਼ ਦੇ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਮ ਜੀਨ ਕਿੰਨੇ ਸੈਸਿਵ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਆਰ ਫਾਊਂਡ ਇਨ ਕਰੋਪ ਪਲਾਂਟਸ ਐਸ ਵੈਲ ਵੀ ਕਰੋਪ ਪਲਾਂਟਸ ਵੀ ਉਹ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆਈ ਹੋਪ ਯੂ ਅੰਡਰਸਟੂਡ ਦਿਸ ਪੈਸੇਜ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ